अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम भाईजान, की हाल है? ठीक ठाक भाईजान। तांदला शहर है। तांदड़ा ही है बाबू। मैं महला हुसैनाबाद जाना है। नाल ही है बाबू। बाऊ तेन जो नेच छमदी पई पर नेच ला मैंने भी जलील कीती खलोता नाल आप भी होंदा पिया। अब मां नेछ नहीं लानी बाबू। की वजह क्यों? अब मेरी सवानी आख्या जैसे तो नेछ लाई ना, हाँ मैं तेन आपदे कोल साध लेना। ते चंगी गल है तू नेच लाओ ते आदी सवानी दी कोल वग जा। मेरी सवानी बाबू मरी हुई है।